समंदर के किनारे तेरा दुपट्टा आज भी उड़ते हैं। मुखड़ा किनारे तेरा दुपट्टा आज भी उड़ता है। मेरी तन्हा शाम का हर लम्हा तेरा नाम पढ़ता है। लहरों की सदाओं में तेरी हंसी सी घुल जाती है और डूबता हुआ सूरज भी तेरा चेहरा लगता है। शाम धीरे धीरे रेत पे उतर आई थी, हवा समंदर से तेरी खुशबू उठा लाई थी। मैं तन्हा किनारे पर कदम कदम चलता रहा, हर लहर ने जैसे तेरी आहट सुनाई थी। वही जगह थी जहां तुम मेरे साथ आई थी, नंगे पांव रेत पे अपनी हंसी बिछाई थी। हवा ने जब शरारत से तेरा दुपट्टा छू लिया, तुमने पलट के मुझे देखा था और मुस्कुराई थी। वो मुस्कुराहट आज भी शाम को रोशन करती है। वो एक नजर आज भी मेरी सांसों में उतरती है। मैं आंखें बंद करूं तो लगता है तुम पास हो, मैं आंखें खोलूं तो जुदाई और गहरी लगती है। समंदर के किनारे तेरा दुपट्टा आज भी उड़ता है। मेरी तन्हा शाम का हर लम्हा तेरा नाम पढ़ता है। याद है तुमने एक सीप उठाकर मुझको दी थी और हंस के कहा था, इसमें समंदर का गीत छुपा होगा। मैंने उसे कान से लगाया तो सिर्फ लहरें सुनी थी, मगर तुमने कहा था, ध्यान से सुनो, इसमें मोहब्बत बोलती है। आज भी मेरे कमरे की मेज पे वो सीप रखी है। उस पर वक्त की गर्द है मगर याद अब भी ताजा है। कभी कभी उसे कान से लगा कर मैं चुप हो जाता हूँ, और सच कहूँ तो आज भी उसमें तेरा लहजा सुनाई देता है। तुम रेत पे अपना नाम लिख कर मुस्कुरा देती थी, लहरों को आते देख कर बच्चों की तरह भाग लेती थी। मैं दूर से तुम्हें देख कर दिल ही दिल में कहता था, ये लड़की नहीं किसी सावन की पहली दुआ लगती है। मुखड़ा समंदर के किनारे तेरा दुपट्टा आज भी उड़ता है। मेरी तन्हा शाम का हर लम्हा तेरा नाम पढ़ता है। लहरों की सदाओं में तेरी हंसी सी घुल जाती है और डूबता हुआ सूरज भी तेरा चेहरा लगता है। फिर एक शाम ऐसी आई जब तुम खामोश सी थी, आंखों में धूप कम थी, पलकों पे रात सी थी। मैंने पूछा, क्या हुआ? तुमने समंदर को देखा और धीरे से कहा, शायद अब हमें अलग रास्तों पे चलना होगा। उस एक जुमले ने सारी हवा को रोक दिया था, लहरों के गीत को जैसे किसी ने तोड़ दिया था। मैं देर तक रेत पे बैठा कुछ समझ ना पाया, कैसे एक शाम ने पूरी जिंदगी का रुख मोड़ दिया था। तुमने दुपट्टा संभला, नजर झुकाई और उठ गई, जैसे शाम अपनी रोशनी समेट कर रात में
मैं बस तुम्हारे कदमों के निशान देखता रह गया, और समंदर मेरे अंदर तक आकर तो गया। उस दिन के बाद मैं कै शामों तक वहीं आता रहा, रेट पे तुम्हारा नाम लिख कर लहरों को मिटाता रहा। सोचा शायद किसी दिन हवा तुम्हें वापस ले आए, सोचा शायद कोई गीत तुम्हारे दिल को फिर से बुलाए, मगर कुछ सफर वापस मुड़ कर नहीं आते। कुछ लोग याद में तो रहते हैं, बाहों में नहीं आते। समंदर हर रोज मेरे सामने बहता रहता है, मगर उसकी हर लहर के साथ तुम और दूर चली जाती हो। मैंने एक दिन उस सीप को रेत में दबा दिया, सोचा था यादों का बोझ थोड़ा हल्का हो जाएगा, मगर रात को घर आया तो हाथ खाली नहीं थे। उनमें तेरी कमी और गहरी होकर साथ आई थी। कुछ किनारे सिर्फ पानी और रेत के नहीं होते, वहां दो लोग अपनी हंसी, अपने वादे, अपनी शाम रखाते हैं। फिर जब जुदाई आती है तो समंदर सिर्फ लहरें नहीं लाता, वो उन अधूरे लम्हों की आवाज भी लाता है। और कुछ दुपट्टे सिर्फ कपड़ा नहीं होते, वो हवा में उड़ते हुए किसी मोहब्बत की आखिरी तस्वीर होते हैं। आज भी जब शाम ढलहियार हवा तेज चलती है, मुझे लगता है तुमरे पे नंगे पांव चलती होगी। दुपट्टा फिर से हवा से उलझ जाएगा, और तुम हंसकर उस संभलते हुए मेरी तरफ देखोगी। मगर फिर सूरज डूब आता है, रंग बुझ जाते हैं, लहरों के गीत भी अंधेरे पे चलते में पड़ जाते हैं। और मैं समझ लेता हूँ कि कुछ इंतजार बस इंतजार रहते हैं, उनका कोई अंजाम नहीं होता। फिर भी मैं आता हूँ, क्योंकि मोहब्बत का मतलब सिर्फ मिलना नहीं होता। कभी कभी सर्दी की धूप में तेरा स्वेटर आज भी गर्म लगता है। Old song type, sad romantic songs. सर्दी की धूप, छत, स्वेटर, याद, क्लासिक बॉलीवुड वाइब। मुखदा सर्दी की धूप में तेरा स्वेटर आज भी गर्म लगता है। मेरी तन्हा छत पर तेरा नाम धीरे से थम सा जाता है। धूप की हल्की सी किरणों में तेरा चेहरा उभर आता है, और ठंडी हवा का हर झोंका तेरा एहसास बना जाता है। धूप आज फिर मेरी छत पर चुपके से उतर आई, जैसे कोई पुरानी याद हाथों में रोशनी भर लाई। सर्दी की हल्की सी धन हवाएं भूल रही थी
चादर छत पे फिर सी जाई। मैं कुर्सी डालते छत के कोने बैठा था, पास मूंगफली का छिलका और एक खामोश सा रास्ता था। अलमारी से तेरा वो बुना हुआ स्वेटर निकाल आया, जिसे पहनकर कभी मैं हंस के कहता था, अब तो ठंड भी तुम्हारी लगती है। तू हंसकर मेरे कंधे से धूल झाड़ भी गरा करती थी और कहती, स्वेटर संभल के पहना करो, मैंने प्यार से बुना है। उस एक जुमले में कितनी गर्मी हुआ करती थी कि दिसंबर की धूप भी उसके सामने कम लगती थी। सर्दी की धूप में तेरा स्वेटर आज भी गरम लगता है। मेरी तन्हा छत पर तेरा नाम धीरे से थम सा जाता है। याद है वो दोपहर जब हम दोनों छत पे बैठे थे, धूप का टुकड़ा आधा तेरे पास आधा मेरे हिस्से थे। तू मूंगफली तोड़ कर आधी मुझे दिया करती थी और फिर बच्चों की तरह चिलके हवा में उड़ा देती थी। मैं हंस के कहता, ये छत तुम्हारी शरारत से भारी रहती है। तू आंखें दिखा के बोलती और तुम्हारी खामोशी से सुनी। फिर दोनों देर तक बिना बात के बैठे रहते थे, मगर उस खामोशी में भी कितनी प्यारी गुफ्तगू होती थी। आज वही छत, वही धूप, वही सर्दी का मौसम है, मगर एक कुर्सी खाली है और दिल पे तेरी कमी का अलम है। मैं मूंगफली का छिलका हाथ में लेकर सोचता हूँ, क्या यादों का भी कोई मौसम होता है। शायद होता है, तभी तो सर्दी आते ही तू सबसे ज्यादा याद आती है। मुखड़ा सर्दी की धूप में तेरा स्वेटर आज भी गरम लगता है। मेरी तन्हा छत पर तेरा नाम धीरे से थम सा जाता है। तेरे स्वेटर आज भी अलमारी वैसे ही पड़ा था, जैसे वक्त ने उस पर अपना हाथ तक ना रखा हो। मैंने उसे हाथों में लिया तो तेरी खुशबू सी महकी, जैसे किसी ने सालों बाद मेरा नाम प्यार से पुकारा हो। मैंने धीरे से उसे कंधों पर ओढ़ लिया और एक पल को लगा के तू बिल्कुल पास आ खड़ी है, जैसे कह रही हो, इतनी ठंडी ने बिना स्वेटर के क्यों बैठे हो। मैं पलट के देखता हूं तो बस धूप होती है और मेरे पास तेरी कमी खड़ी होती है। कुछ कपड़े सिर्फ कपड़े नहीं होते, वो किसी की उंगलियों का वक्त संभाले रहते हैं। उनमें किसी की आदत, किसी की डांट, किसी की हंसी, किसी की मोहब्बत के छोटे छोटे मौसम पड़े रहते हैं। अंतराचार छत के कोने में वो पुरानी दीवार कब की है,
जहाँ तू धूप से बचने को पल्लू सर पे रखा करती थी। कभी कभी किताब खोल के पढ़ने का नाटक करती, और असल में मुझे चोरी चोरी देखा करती थी। मैं जानकर भी अनजान बना रहता था, तेरी नजरों के छोटे छोटे तीर चुपचाप सहा करता था। फिर तू गुस्से का नाटक करके कहती, आप बहुत अजीब हैं, और मैं हंसकर कहता, तुम हो तो अजीबपन भी खूबसूरत है। आज वो दीवार धुन तुम तन्हा खड़ी रहती है, उस पर गिरती रोशनी भी। उस किताब में सूखा हुआ फूल आज भी तेरा नाम रखता है। उस किताब में सूखा हुआ फूल आज भी तेरा नाम रखता है। मेरी तन्हा शामों का हर सफा तेरा पैगाम रखता है। मैं लाइब्रेरी की खामोशी में जब यादों को छूता हूँ, हर पुराना लफ्ज़ तेरे कुर का एक नर्म एहसास रखता है। अंतरात अरसे बा मैं उस लाइब्रेरी में गया था, जहाँ खामोशी भी कभी तेरी हंसी से छज करती थी। वही पुरानी लकड़ी की मेज, वही शेल, वही घर भरी किताबें ही, वही धूप की लकीर जो खिड़की से फर्श पर गिरा करती है। मैं धीरे धीरे उन रास्तों से गुजरा जहाँ हम बैठते था, जहाँ तुम खुल घर पर पढ़ना कम, मुस्कुराना ज्यादा करती थी। कभी पेंसिल से किसी शेर के नीचे हल्का सा निशान लगा देती, कभी मेरी तरफ देख कर कह देती, आप पढ़ते कम हैं, सोचते ज्यादा हैं। मैं हंस के किताब बंद कर दिया करता था और कहता, तुम पास हो तो हर लफ्ज तुम पर ही रुक जाता है। तू आंखें झुका कर चुप हो जाती थी, मगर उस खामोशी में भी एक छोटी सी मोहब्बत जगती थी। उस किताब में सूखा हुआ फूल आज भी तेरा नाम रखता है। मेरी तन्हा शामों का हर सफा तेरा पैगाम रखता है। मैंने आज वही पुरानी नॉवल शेल्फ से निकाली, जिसे तुम बार बार लेकर भी पूरी कभी न पढ़ पाई। कहते हुए हंस देती थी, कहानी से ज्यादा मुझे इसकी खुशबू अच्छी लगती है। और मैं चुपके से सोचता था, किताब की नहीं तुम्हारी आदत खूबसूरत है। जब मैंने उस नोवेल का बीच का सफा खोला, तो एक सूखा हुआ फूल धीरे से मेरी गोद में आ गिरा। मेरा दिल एक पल को बिल्कुल रुक सा गया, जैसे वक्त ने सालों बाद अचानक मेरा नाम ले लिया। वो छोटा सा गुलाब का फूल था, हल्का सा भूरा, हल्का सा टूटने को तैयार, मगर उसमें तेरी उंगलियों की नरमी अब भी बसी थी, जैसे किसी ने एक पुरानी शाम को कागज के दरमियां बचा कर रख दिया हो। उस किताब में सूखा हुआ फूल आज भी तेरा नाम रखता है। मेरी तन्हा शामों का हर सफा तेरा पैगाम रखता है। मैं
खामोशी में जब यादों को छूता हूँ, हर पुराना लफ्ज़ तेरे खुर का एक नर्म एहसास रखता है। याद आया वो दिन जब तुमने उसे इस सफ़े में रखा था। बाहर हल्की सी बारिश थी और लाइब्रेरी में शाम उतर रही थी। तुमने बाग से एक छोटा सा फूल निकाल कर कहा था, किताबों में फूल रख दो तो याद देर तक महकती रहती है। मैंने हंसकर पूछा था, और अगर याद ही दर्द बन जाए तो? तुमने कुछ देर मुझे देखे, फिर धीरे से कहा, फिर भी उससे फेंकना मत, क्योंकि कुछ दर्द भी अपने होते हैं। आज इतने सालों बाद समझ आया कि तुम सही थी। कुछ दर्द वकारी अपने हो जाते हैं, उन्हें मिटा दो तो और खाली लगता है, और संभाल कर रखो तो सांस लेना मुश्किल हो जाता है। मैंने उस फूल को हाथ में लिया और देर तक देखता रहा। उसके सूखे हुए पत्तों में पूरी एक मुलाकात धड़कती रही। फेब्रुअरी की खामोशी में मुझे तेरा लहजा सुनाई दिया, जैसे तुम अभी मेरे सामने बैठी हो और कह रही हो, सफर धीरे पलटना, फूल टूट जाएगा। ओ मैज़ अब भी वही है जहाँ तुम खिड़की के पास बैठी थी। धूप के टुकड़े पर उंगली से छोटे छोटे दायरे बनाती थी। कभी किसी मिसरे को दोहरा कर खुद ही खो जाती थी। कभी मेरी किताब से बुकमार छुरा कर हंस देती थी। मैंने आज उस कुर्सी को हल्का सा छू कर देखा, जैसे लकड़ी में अब भी तुम्हारी बैठक की गर्मी बाकी हो। शेल्फ के दरमिया से गुजरते हवा ने जो गर्द उड़ाई। मुझे लगा किसी ने धीरे से मेरा नाम पुकारा हो। क्या अजीब बात है, मोड़ चले लाते हैं, मगर जगह उन्हें याद रखती है। एक कुर्सी, एक शेल्फ, एक खिड़की, एक सफा, सब मिलकर उस शख्स की कमी को संभाले रहते हैं। और लाइब्रेरी तो जैसे मोहब्बत की सबसे खामोश गवाह होती है। वहाँ इश्क बोलता कम है, सफ़ों के दरमियां चुप ज्यादा रहता है। कुछ फूल बगीचे में खिलकर खूबसूरत लगते हैं, और कुछ किताबों में सुखा कर अमर हो जाते हैं। कुछ यादें आवाज से नहीं जीती। हाँ, उस पुराने सिनेमा की बालकनी में आज भी तेरी जगह खाली है। ओल्ड सॉन्ग टाइप, सैड रोमांटिक सॉन्ग, पुराना सिनेमा, बालकनी सीट, बिछदा प्यार, विंटेज बॉलीवुड वाइब, मुखड़ा। उस पुराने सिनेमा की बालकनी में आज भी तेरी जगह खाली है। मेरी हर तन्हा शाम पर तेरी हंसी की एक परछाई है। स्क्रीन पे तस्वीरें बदलती रहती हैं, गीत निकलते रहते हैं, मगर दिल की उस कुर्सी पर अब तक सिर्फ तेरी याद बैठी है।
अंतरा अंतरा शहर के पुराने हिस्से में एक सिनेमा हॉल अब भी है, जिसकी दीवारों पे गुजरे हुए मौसमों की गर्ग जमी है। बाहर फीका सा पोस्टर, अंदर पुरानी कुर्सियों की खुशबू और टिकट खिड़की पर वक्त की धीमी सी लकीर बनी है। वही जगह जहां तुम पहली बार मेरे साथ आई थी, हाथ में टिके दबाए आंखों में बचपना लाई थी। बलकोनी की सीढ़ियां चढ़ते हुए तुम हंसकर बोली थी, आज क्यों कम लोगों को ज्यादा देखूंगी, और मैं मुस्कुरा कर बस तुम्हें ही देखता रह गया था। हॉल की बत्ती बुझी तो स्क्रीन पे रोशनी फैल गई, मगर मेरी नजर तुम्हारी पलकों पे ठहर गई। फिल्म का हीरो गाना गा रहा था किसी और के लिए, और मेरा दिल तुम्हारी खामोश मुस्कुराहट पे मर गया था। उस पुराने सिनेमा की गली में आज भी तेरी जगह खाली है। मेरी हर तन्हा शाम पर तेरी हंसी एक परछाई है। अंतरा तुम फिल्म देखते देखते अचानक मुझसे सवाल पूछ लेती थी, अगर मैं कहानी की हीरोइन होती तो क्या तुम इंतजार करते? मैं हंस के कहता, फिल्म खत्म होने तक या जिंदगी भर? तुम आंखें घुमा के कहती, दोनों में फर्क बहुत होता है। और मैं बस स्क्रीन पर कोई उदास गीत बजेता था, तुम चुप होकर उसकी लाइन से धीरे से दोहराती थी। मैं तुम्हारी प्रोफाइल को स्क्रीन की रोशनी में देखता रहता और सोचता कि इस चेहरे पर दुख भी कितना खूबसूरत लगता है। कभी तुम पॉपकॉर्न मेरे हाथ से खींच लेती थी, कभी कोल्ड ड्रिंक का स्ट्रॉ मेरी तरफ बढ़ा देती थी। सिनेमा के अंधेरे में छोटी छोटी ये शरारतें मेरी पूरी दुनिया को रोशन कर दिया करती थी। मुखरा उस पुराने सिनेमा की बालकनी में आज भी तेरी जगह खाली है। मेरी हर तन्हा शाम पर तेरी हंसी की एक परछाई है। तीर इन तरह से वहवल हुआ तो तुमने चाय पीने की जिद की थी। हम दोनों बालकनी से निकलकर लॉबी तक आए दे, चाय वाले के स्थल से उठती भाप में तेरी आंखें चमकी थी। तुमने दोनों हाथों से कप पकड़ कर कहा था, सिनेमा की चाय में अलग सी उदासी होती है। मैंने पूछा, उदासी भी कभी अच्छी लग सकती है। तुमने कब से उठती भाप को देखा और बोली, जब साथ सही हो तो उदासी भी गीत लगती है। उस वक्त मुझे लगा था कि ये शाम कभी खत्म नहीं होगी, मगर शायद सबसे खूबसूरत लम्हे ही सबसे छोटे हो। तो इंतवल की वो चाय आज तक जुबान पर गरम है, उस कप का किनारा आज भी किसी याद की तरह नरम है। मैंने जिंदगी में बहुत सी चाययां पी होंगी, मगर उस सिनेमा वाली चाय जैसा कोई स्वाद कभी ना मिला। अंतराजा फिल्म का दूसरा हिस्सा शुरू हुआ तो तुम जरा खामोश सी थी, आंखों में रोशनी कम थी, बातों में रात सी थी। मैंने पूछा, सब ठीक है? तुमने स्क्रीन की तरफ देखते हुए बस इतना कहा, कुछ कहानियां साथ देखने के लिए होती हैं,
साथ जीने के लिए नहीं। उस एक जुमले ने पूरी फिल्म का रंग बदल दिया, जैसे किसी ने मेरे दिल के अंदर से गीत निकाल दिया। मैं तुम्हें देखता रहा, तुम स्क्रीन को देखती रही, और हम दोनों के दरमिया एक अंक ही जुदाई पलती रही। फिल्म खत्म हुई, हल्की बत्तियां जल गईं, लोग हंसते बोलते बाहर निकलने लगे। तुमने दुपट्टा संभला, हल्का सा मुस्कुरा कर अलविदा कहा, और मेरी जिंदगी का सबसे लंबा इंटरवल वहीं से शुरू हो गया। कुछ सिनेमा सिर्फ फिल्म दिखाने की जगह नहीं होते, वो दो लोगों के दरमियान गुजरी हुई हंसी, शरारत और चुपसी मोहब्बत को संभाल कर रखते हैं। कुछ बगनी सीट्स पर सिर्फ लोग नहीं बैठते, वहन यादें टिकट लेकर उम्र भर बैठी रहती है। और कुछ इंटरवल सा कभी नहीं होते, चाय ठंडी हो जाती है, फिल्म बदल जाती है, मेरा बिछड़ने का वो पल वही का वही रह जाता है। अंतरा 5। आज बहुत सालों बाद मैं फिर उस सिनेमा में आया था, बलकोनी की वही कॉर्नर सीट में फिर से ले ली। स्क्रीन पे कोई नई फिल्म चल रही थी, गीत भी गाया थे, मगर मेरे लिए है सीन ककीचा, तेरा चेहरा फरा था। इंटरवल हुआ तो मैं घर सिंचाई वाले तक चला गया, तो हाथ में नया